चिड़िया के बच्चे समुंदर किनारे मस्ती से खेल रहे होते हैं। तभी एक बच्चे को कुछ अंडे दिखाई देते हैं, जिन्हें देखकर वह अपनी माँ को आवाज लगाता है। लेकिन माँ के साथ साथ उसके सारे बच्चे भी अंडे देखने के लिए वहाँ पर आ जाते हैं, जिसके बाद वह अंडे फूट जाते हैं और उनमें से कछुए के बच्चे निकलते हैं, जिन्हें देखकर चिड़िया के सारे बच्चे खुश हो जाते हैं। लेकिन कछुए के बच्चों को तो उनसे कोई मतलब नहीं होता है और वह समुद्र में चले जाते हैं। और थोड़ी देर बाद चिड़िया भी अपने बच्चों को लेकर घर की तरफ जाने लगती है। लेकिन तभी वहाँ पर एक अंडा थोड़ा लेट हो जाता है और उसमें से भी कछुए का बच्चा निकलता है। उसे सामने चिड़िया दिख रही थी, तब भी वो उनको ही अपना परिवार मान लेता है और उनके पीछे पीछे जाने लगता है और उनके घर तक आ जाता है, जिसके बाद वह भी चिड़िया के बच्चों के साथ खेलने लगता है। कछुए के बच्चे को अपने घर में देख चिड़िया की माँ बच्चे को वापस से समुद्र में छोड़ने को बोलती है। तभी सारे बच्चे कछुए को छोड़ने के लिए समुद्र के पास आते हैं और उसे पानी में फेंक देते हैं, जिसके बाद कछुए के बच्चे को उसका परिवार मिल जाता है। दोस्तों, अगर आप भी अपने देश को अपना परिवार मानते हो तो कमेंट में ये तिरंगा जरूर भेजना।